नमस्कार दोस्तों, मैं लोकनाथ महतो ग्राम केदला से आपके बीच एक ज़बरदस्त बहुत ही आकर्षक दवाई जिसे हम लोग गिलोय बोलते हैं, गुड़ुच बोलते हैं, अमृता बोलते हैं, इन सब नामों से इसको पुकारा जाता है। हमारे यहाँ गिलोय कहा जाता है। आपके यहाँ क्या कहा जाता है ज़रूर कमेंट में बताइएगा। आपको मैं लेके चलता हूँ। यह टाइफाइड, मलेरिया, जीर्ण रोग, किसी भी प्रकार का बुखार हो, आप इसका इस्तेमाल कीजिए और देखिएगा, पाइएगा दोस्तों कि आपका बुखार गिलोय के वजह से कितना भी आपका टेम्परेचर बढ़ा हुआ हो, वह टेम्परेचर को तुरंत आपका सामान्य कर देगा और आप स्वस्थ होंगे। तो आप आइए, हम आपको दिखाते हैं गिलोय। गिलोय एक दिए गुणों से भरपूर पौधा है। आप आइए, देखिए, चलिए। तो आप मेरे साथ बने रहिए। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, तो चलो ना कर लेंगे। देख सकते हैं दोस्तों, यह है गिलोय। यह गिलोय जो है, कहा गया है कि नीम का चढ़ा हुआ गिलोय नीम का ही गुण अपना अवशोषित कर लेता है, लेकिन यह शीशम में चढ़ा हुआ है। यह भी मतलब आपको काम थोड़ा असर कम होगा, लेकिन मतलब काम वही है। तो आप बने रहिए। इसको हम अच्छा वाला इसका लता तोड़ते हैं। दोस्तों, गिलोय है, इसका एक अंगुली का मोटा पाप लिए होता है और यह पूरे इसका लता जो है पूरा जमीन में लगा हुआ होता है। आप देख सकते हैं इसका पूरा कितना कंद जो निकला हुआ है, वो सभी कंद सब जमीन से लग जाता है। और यह आज बहु बरसायु है, ये हमेशा जीवित रहने वाला है। कहीं भी आप फेंक दीजिएगा तो यह जीवित रहता है। अभी अप्रैल माह का समय है, इसलिए इसके पत्ते अभी झड़े हुए हैं। मई के लगभग में इसके पत्ते आएंगे और फूल भी आएंगे और इसका मंजर में फल होता है। आप जब इसका फल लगेगा उसमें आपको मैं दिखाऊंगा। या पहचान के लिए मैं आपको बता रहा हूँ कि इसका जड़ अनगिनत नीचे। तो दोस्तों, आप देख ही रहे हैं कि मैं गिलोय तोड़ के अपने साथ में रखा हूँ। इसमें 4 सामान हमको मिलाना है: गिलोय, नीम, तुलसी और पपीता। उसमें से एक घटक ये हो गया और दूसरा घटक अब आ रहे हैं। चलिए आपको दिखाते हैं। ये अब हम नीम के पेड़ के पास आ चुके हैं और नीम के कोमल कोमल पत्तों को तोड़ेंगे और तोड़कर आप देख सकते हैं आप वीडियो में कि नीम हम किस तरह तोड़ रहे हैं। तो आप मेरे साथ बने रहिए। ये देखिए दोस्तों, जैसे 50 लोग, ये देखिए दोस्तों, ये है उसके कोमल कोमल पत्ते। जैसे कि दोस्तों आप देख रहे हैं हम कितना कोमल कोमल पत्ता आप तोड़ रहे हैं। यह पत्ता बहुत ही गुणकारी, आप तो सभी लोगों को मालूम ही है कि नीम के औषधीय गुण कितना है। तो आप दोस्तों, आपने देखा नीम और गिलोय मैंने तोड़ लिया है। अब मैं पपीते के वृक्ष के पास ले चलूँगा और उसका पत्ता तोड़ूंगा। तो आप बने रहिए मेरे साथ। जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया था कि मैं पपीता के पेड़ के पास जा रहा हूँ, उसका एक पत्ता तोड़ूंगा। तो आइए आपको दिखाते हैं। पपीता का कोमल पत्ता तोड़ना है। ये देखिए दोस्तों, यह है पपीता का यह
पत्ते को मैं तोड़ूंगा और इसका एक और घटक है तुलसी, उसको भी तोड़ूंगा। मैं उसके पास भी आपको लेके चलूंगा। ठीक है। जैसा कि दोस्तों मैं आपको पहले ही बता चुका था कि मैं पपीता तोड़ने के बाद तुलसी के पौधे के पास जाऊंगा और तुलसी के पत्ते को तोड़ूंगा। तो आप देख सकते हैं यह है, इसका श्याम तुलसी है। श्याम तुलसी 3 से 4 प्रकार के होते हैं। उसमें श्याम तुलसी और कृष्ण तुलसी दोनों काम में आते हैं। जो लालीपन लिए होता है वह तुलसी ही, और ये तुलसी भी, दोनों काम में आते हैं। इसका आप फल अगर मिल जाए तो फल को आप खाइए। आप इसका फल को आप खाइएगा तो इसके बुद्धि विवेक जो बहुत ज़बरदस्त इससे बढ़ता है। इसका रात में फुला कर खाइए, बहुत ही गुणकारी है दोस्तों। तो मैं इसके पत्ते को तोड़ता हूँ। ये देख सकते हैं कितना ही पत्ता एंटीबायोटिक का काम करता है किसी भी। तो जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया कि यह इतना ही मात्रा 2 टाइम के खुराक के लिए काफ़ी है, जिसको मैं सुबह में और शाम में के लिए ले जा रहा हूँ। तो आप बने रहिए मेरे साथ। अब मैं चारों को एक साथ मिश्रण करके इसको पेशेंट मरीज जिसे बोलते हैं उस व्यक्ति को मैं पिलाऊंगा, या मलेरिया टाइफाइड जिन लोगों में मतलब असर तुरंत करेगा। 3 से 4 दिन में किसी भी प्रकार का आपका बुखार हो, उस बुखार को टेम्परेचर को सामान्य मात्रा में कर देगा दोस्तों। तो आप बने रहिए, मैं आपको घोट पीस करके पूरा प्रक्रिया करने के बाद अब आपको मैं दिखाऊंगा। जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया था, ये देखिए गिलय को मैं ले आया हूँ। अब इसको ऊपरी परत जो होता है उसको हटा देते हैं, ऐसे छीलकर। जैसे थोड़ा ये अभी धूप का दिन है इसलिए ये सूखा हुआ है, नहीं तो इसको ऐसे रगड़ने से छूट जाता है। ये देखिए इस तरह छूट जाएगा। तो ऊपरी परत को हटा देने से इसका अंदर का जो मांसल है हरापन लिए होता है, और यही औषधीय प्रयोजन होते काम में लाया जाता है। तो इस तरह हमने इसको छीला। अभी तो जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया था कि मैं गिलोय को छील के उसके बाद इसको टुकड़े टुकड़े छोटे छोटे टुकड़े में काट लूँगा। तो ये देखिए इतना इतना छोटा छोटा टुकड़ा करना है, ऐसे इस तरह। मोटा वाला छोड़ देंगे। ठीक है दोस्तों। और देखिए नीम जो हम लाए थे उसको भी इसी तरह काट के डाल देंगे। नाजुक है यह, कोमल कोमल को इस तरह काट के डाल देंगे। उसके बाद आप देख सकते हैं दोस्तों, मैं सायरे के पास पहुंच चुका हूं, और इसको थोड़ा सा खूब अच्छा तरह से धो लेंगे, जिससे किसी को फंगस वगैरह गर्दा उर्दा लगा हुआ होगा तो वह खुल साफ हो जाएगा। और इसको ले जाकर घोट के मिक्सर ग्राइंडर में इसको पीस देंगे। उसके बाद यह औषधि तैयार है। अब इसको मैं मिक्सर में डाल दूंगा। इसमें थोड़ा सा मात्रा पानी मिला दूंगा। थोड़ा पानी मिला देता हूं जिससे यह जल्दी घोटा और पिसा जाए। ये देखिए ऐसे ये मैं बंद कर दिया। अब ये देखिए इसको देख सकते हैं दोस्तों, पीसने के बाद इसका कैसा हो गया है। सो ये देखिए अब इसको यहाँ इस तरह डाल देंगे। ये हो गया। अब इसको थोड़ा सा छान लेंगे। ये देखिए दोस्तों, इसको छान ले रहे हैं।
स्टॉप कर दें। जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया था, मैं बुखार से पीड़ित, टाइफाइड से पीड़ित व्यक्ति को मैं यह दवा देने जा रहा हूँ। कि यह दवा देने के बाद इसको 1 घंटा कुछ खाना नहीं है, और इससे पहले भी कुछ खाना नहीं है, और बाद में भी नहीं खाना है। तो ये देखिए मैंने इनको दिया, देख रहे हैं कितना शरीर कांप रहा है। ये देखिए, ये दूसरा खुराक मैंने इनके लिए रख दिया है। अब यह खुराक मैं ये शाम को ले लेंगे। तो धन्यवाद दोस्तों, आप भी इस दवाई को इस्तेमाल कीजिए। नीम, गिलोय, तुलसी, पपीता का मिक्स करके इसको बनाइए, और आप भी अपने स्वास्थ्य के लिए लाभकारी है। इससे आपको मतलब बुखार, किसी भी प्रकार का बुखार हो, ठीक हो जाएगा। धन्यवाद दोस्तों। आपको यदि आप वीडियो मेरा पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, जिससे मैं आने वाला मेरा वीडियो आप तक पहुंचे और लोगों को यह जानकारी मिले कि यह दवा किस काम में आता है। धन्यवाद दोस्तों।